अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम और आप देख रहे हैं असील नवाबी यूट्यूब चैनल। आजकल ज़्यादातर मुर्गे आपके परिंदे सांस की बीमारी में अटके हुए हैं और आप उनको देखकर आप भी उनसे ज़्यादा परेशान हो रहे होते हैं कि आपके परिंदों को सांस का मसला हो जाए तो बहुत ही बड़ा ये मसला होता है। आपको इसका देसी इलाज भी मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही मैं आपको अंग्रेज़ी इलाज जो है वो भी बताने वाला हूँ, तो आप दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं अपने परिंदों पर। आपके परिंदे इंशाल्लाह सांस की बीमारी से निकल जाएंगे। ठीक है जी। तो इसके लिए वीडियो को एंड तक आपने लाजमी देखना है। सबसे पहले मैं आपको बताता जाऊं कि अगर आपके परिंदे को सांस की बीमारी ज़्यादा सख्त नहीं है, आपके परिंदे हल्के हल्के सांस लेना स्टार्ट कर रहे हैं, मतलब कि बहुत तेज़ी से मुश्किल से सांस ले रहे हैं, ठीक है, उनको सीआरडी की बीमारी शुरू हो रही है, तो आपने उसका जो है देसी इलाज जो है आपने ऐसे करना है कि एक पाव अदरक ले लेना है, अदरक जिंजर जिसको कहते हैं, और एक पाव लहसुन आपने ले लेना है। आधा किलो पानी ले लेना है आपने, आधा किलो पानी और आधा किलो ये वाला मवाद हो गया, ठीक है, लहसुन और अदरक ये आधा किलो, ठीक है। टोटल वजन बन गया 1 किलो। 1 किलो बन गया तो आपने इसको ग्राइंड कर लेना है। अच्छे तरीके से इसको ग्राइंड कर लिया आपने, तो ग्राइंड करने के बाद आपने मलमल का कपड़ा ले लेना है, उससे इसको छान लेना है, ठीक है। इसका जो पानी है वो निकाल लेना है। निकाल कर आप उसको बोतल में डालकर फ्रिज में रख दें, और फ्रिज में रखकर आप इसको इस्तेमाल इस तरह से करेंगे। 1 लीटर पानी के अंदर 2 सीसी आपने ये डालना होता है। अपने परिंदों को इस तरह से आप ये देंगे रोज़ाना, ठीक है। अदरक जो होता है ये सांस वाली नाली को खोलता है, ठीक है जी। तो लहसुन एंटीबायोटिक होता है, आपके परिंदों को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देंगी ये चीज़ें। और अगर आपका एक दो बर्ड है ज़्यादा ही वो बीमार है, तो आप 1 सीसी डायरेक्ट भी अपने परिंदे को पिला सकते हैं, ठीक है जी। तो ये तो हो गया देसी इलाज। अगर आपका परिंदा ज़्यादा ही सीरियस हालत में है, तो आपने उसका इलाज किस तरह से करना है, आपने एंड्रोफ्लोक्सिन जो है वो दे देनी है। 1 लीटर पानी के अंदर 1 ml आपने डाल देनी है, ठीक है। इस तरह से पानी आप उनको 7 दिन देंगे, तो उससे भी उनका जो है वो इलाज बेहतर हो जाएगा। एंड्रोफ्लोक्सिन दे दें, या फिर टाइलोसन जो है, टाइलोसन, वो आप 1 लीटर पानी के अंदर 1 ग्राम डाल सकते हैं, ठीक है। 1 ग्राम आप 1 लीटर पानी के अंदर डालकर अपने परिंदों को ये भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। लेकिन टाइलोसन अगर कर रहे हैं तो फिर टाइलोसन वाला ही करना है आपने, एंड्रोफ्लोक्सिन वाला आपने नहीं करना, ठीक है जी। तो ये आपके परिंदों की जो सांस वाली बीमारी है उनका इलाज मुकम्मल तरीके पर, मुकम्मल तौर पर हो पाएगा इस तरह से, ठीक है जी। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपके परिंदे को सांस की बीमारी हो जाती है, उसको सीआरडी हो जाती है, तो उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं होता, ज़्यादा वो सीरियस कंडीशन होती है। अगर आपका परिंदा ज़्यादा ही इस हालत में है, तो आप अपने किसी वेटरनरी डॉक्टर को या वेटरनरी हॉस्पिटल को लाजमी चेकअप करवाएं, ठीक है ना। तो चेकअप करवा लेंगे तो इससे आपका परिंदा बहुत ही चांसेस होते हैं कि आपका मुर्गा रिकवर होकर वापस आ जाएगा। और आपके परिंदों का माहौल बहुत ही ज़्यादा डिपेंड करता है कि परिंदों को इस तरह की बीमारियां क्यों आती हैं। आपके परिंदों का माहौल जो नमी वाला होगा, गंदगी वाला होगा, बदबू वाला होगा, तो फिर इस तरह की बीमारियां जन्म लेती हैं। इस तरह का माहौल अपने परिंदों से दूर करें और इंशाल्लाह उनको कोई इस तरह की बीमारी नहीं आ पाएगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और अगर आप भाइयों का शौक़ है मुर्गे ऑनलाइन सेल करना, ऑनलाइन मुर्गे ख़रीदना, तो इस व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। हम आपको असील नवाबी ब्रोकिंग सर्विस देते हैं, और इस सर्विस के ज़रिए आप अपने मुर्गे सेल परचेज़ कर सकते हैं। ये सिक्योर सर्विस है, किसी भाई के साथ फ्रॉड नहीं हो पाता। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तल दिन बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।